हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर मिट। हेलो एवरीवन, आज हम जानते हैं लिवोसिट्राजिन टैबलेट के बारे में। यूजर्स: एलर्जिक कंडीशंस के इलाज करने के लिए, नासल एलर्जी सिम्टम्स जैसे नाजल कंजेशन और इची नोज को ट्रीट करने के लिए, एलर्जी के कारण स्नीजिंग और रनिंग नोज को ट्रीट करने के लिए, एलर्जिक आई डिसीज जैसे रेड, वाटरी और इची आइज को ट्रीट करने के लिए, एलर्जिक स्किन कंडीशंस जैसे सीवियर स्किन रैशेस और इचिंग के साथ रेडिश राइज पैचेस को ट्रीट करने के लिए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं ज्ञान की बात। ये टैबलेट एंटी हिस्टामिन ग्रुप को बिलोंग करता है। ये एलर्जिक सिम्टम्स जैसे हे फीवर, इचिंग, पोलन या डस्ट से होने वाले एलर्जीज, स्वेलिंग और रैशेस को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये कंजंक्टिवाइटिस यानी रेड इची आइज, एक्जिमा यानी डर्मेटाइटिस, हाइव्स यानी रेड राइज्ड पैचेस या डॉट्स, बाइट और स्टिंगिंग के रिएक्शन और कुछ फूड एलर्जीज के भी इलाज करती है। ये वाटरी आइज, रनिंग नोज, स्नीजिंग और इचिंग को भी कम करती है। ये एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो बॉडी में कुछ केमिकल्स जैसे हिस्टामिन को रिलीज होने से रोकती है, जो एलर्जिक रिएक्शन को ट्रिगर करते हैं। साइड इफेक्ट्स: फर्टिग्यू यानी थकान, ड्राइनेस इन माउथ, मुंह की सूखापन, सोर थ्रोट, गले में दर्द, फीवर यानी बुखार, कॉफ यानी खांसी, नोज ब्लीडिंग यानी नाक से खून आना, स्लीपलेसनेस यानी नींद न आना, ड्राउजीनेस यानी सुस्ती। ज़्यादातर साइड इफेक्ट्स के लिए मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत नहीं होती। जैसे ही आपकी बॉडी एडजस्ट करने लगती है वैसे ही वो कम होने लगते हैं। अगर ना हो तो अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। नो टॉकिंग अबाउट सेफ्टी एडवाइस एंड रिलेटेड वार्निंग्स। अगर आपको लीवर या किडनी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। टैबलेट्स एक्सेसिव ड्रोजीनेस और टायर्डनेस कॉज कर सकती है, इसीलिए उन एक्टिविटीज़ को अवॉइड करें जो पूरी कंसंट्रेशन को डिमांड करते हैं, जैसे ड्राइविंग, हेवी टूल या मशीनरी हैंडल करना। कुछ पेशेंट्स में ये हेवी स्लीप का कारण भी बन सकती है, लेकिन ये नॉर्मल है। अगर कंडीशन वर्सन हो तो अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ऐसी यूजफुल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और किसी भी दवा के बारे में जानना हो तो नाम कमेंट करें, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। नो योर मेडिसिन बिफोर यू टेक। बाय।